क्या एक सच सुन पाओगे? बचपन में जो सोचा था कि बड़े होकर मैं ये बनूंगा, क्या वो सपना पूरा हुआ या फिर रास्ते में कहीं खो गया? हर बार जब अपने लिए सोचा तो परिवार की जिम्मेदारियों ने गर्दन झुका दिया। अपनी ख्वाहिशों को दबाते दबाते कब बड़े हो गए ये महसूस ही नहीं हुआ। खुद को खुश देखने का हक जैसे भूल ही गए। जो खुद के लिए सोचा था वो सब परिवार के लिए भुला दिया। और आज जब आईना देखा तो उसमें एक थका हुआ इंसान दिख रहा है जो सबके लिए जीता रहा पर खुद के लिए जीना भूल गया।